अस्सलाम वालेकुम। आज हम काढ़ा बनाते हैं किस तरह वो मैं आपको दिखाती हूँ। चलो उसको क्या क्या चीज़ की ज़रूरत है और कितने फायदे हैं इसके अंदर, वो जैसा कि मैंने अभी बताई आपको, मैं और एक बार बताती हूँ। जैसे बाहर डर रहे हैं, कोरोना हो गया है, वो हो गया है, हमारी इम्यूनिटी कम हो रही है, हमको सर्दी हो गया, खांसी हो गया, सांस में तकलीफ हो रही है, हमको कमजोरी लग रही है, हमको पेट में दर्द हो रहा है, हाथ पैर एकदम हमारा काँप रहा है, हाथ पैर में जैसा जान नहीं है, तो वो सब कमजोरी के खातिर होता है। और हमारी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए सबसे पहला तो जरूरी है ये पपैया का पत्ता। ये देखो, ये पपैया का पत्ता मेरा फ्रेश झाड़ से तोड़ा हुआ पत्ता है, तो मेरा बड़ा पत्ता है, इसके लिए मैं ये आधा पत्ता 3 भाग में तोड़ के रखी हूँ, क्योंकि बहुत बड़े पत्ते हैं ना मेरे, तो ले रही हूँ। अगर जिसके पास में ये पत्ता पपैया का पत्ता नहीं है तो भी आप स्किप कर सकते हो, और बाकी के जो सामान बता रही हूँ उससे भी आप बना सकते हो। देखो, एक टुकड़ा दालचीनी का है, 1 चम्मच हल्दी है, 1 नींबू है, और काली मिर्च के कुछ 10-15 दाने हैं, और 3 हरी इलायची है, और ये 8 से 10 लौंग है, और काली मिर्च है, और कलौंजी है, और 1 इंच का अदरक का टुकड़ा है। इसको सारी चीज को हमको कूट लेना है, नींबू को छोड़ के और हल्दी को छोड़ के ये सारी चीज को हमको कूट लेना है। कूटने के बाद हम ये बड़े गिलास में 2 गिलास बड़ा गिलास पानी लेंगे, एक तपेली में हम डालेंगे। डालने के बाद ये सब कूटने के बाद हम ये जो पत्ता है हम कैंची से इसको काट देंगे। काट के इसको भी हम पानी में बॉईल होने के लिए रख देंगे। जब 2 गिलास का पानी हमारा 1.5 गिलास हो जाता है, तो उसके बाद हमारे को ये लास्ट में ये गुड़ डालना है, लेकिन ये गुड़ का मैं बाद में बताती हूँ। ये जो नींबू है ना हमारा, ये नींबू का रस नहीं डालना है। नींबू को 4 टुकड़े करके या 2 टुकड़े करके ये पानी में बॉईल होने के लिए रख देना है। ये पानी में बॉईल हो जाएगा, सारी चीज हमारी पूरी पक गई, ये भी सारी चीज पक गई हमारी। पकने के बाद फिर हमको उतारने की स्टेट पे रहेगा ना, तो फिर ये गुड़ हमको डाल के उसको उतार देना। अगर गुड़ नहीं है तो आप शहद भी डाल सकते हो, लेकिन शक्कर नहीं डालना। शक्कर डालने से हम जो फायदा हमारे को जो चाहिए वो फायदा नहीं मिलेगा। तो गुड़ डाल सकते हो, गुड़ की जगह में शहद डाल सकते हो। बाकी अच्छी तरह इसको पका लेने के बाद बताती हूँ आपको मैं, इसको सब कूटने के बाद तपेली में किस तरह डालना है। चलिए आइए मेरे किचन में। चलो मैं गैस चालू करती हूँ। देखो, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये गिलास से मैं देखो 2 गिलास पानी लेती हूँ। 1 गिलास मैंने डाल दी पानी, अभी ये दूसरा गिलास डाल रही। ये पूरा 10 आदमी का काढ़ा है, ये 10 आदमी पी सकते हैं। 1 चाय का कप है हमारा, ये चाय के कप से हम 10 आदमी पी सकते हैं। चाहो तो आधा कप, अगर फुल कप पीने होता है तो फुल कप भी पी लो, अगर हमको ज्यादा तकलीफ है तो। अगर कम तकलीफ है और ना तकलीफ कुछ भी नहीं है तो भी पीने की कोशिश करो, ताकि हमको मुसीबत ना आए और हमारी इम्यूनिटी अच्छे से स्ट्रांग रहे। अभी मैं ये सब जो बताई थी आपको, मैं लौंग, इलायची और अदरक, ये सब को मैं इसके अंदर कूट ली हूँ। देखो, कूट के इसको मोटा मोटा ये पानी में छोड़ दूंगी। और फिर ये हल्दी है जो 1 चम्मच है, ये भी डाल रही हूँ इसके अंदर। और ये जो पत्ता है मैं बताई थी कटिंग करके रखी हूँ, तो ये भी इसके अंदर डाल दूंगी। बहुत स्ट्रॉन्ग काढ़ा रहता है ये, बोलते ना, बहुत फायदेमंद। मेरे झाड़ों से तो इतनी पब्लिक आके लेके जाती है, बहुत अच्छा है बोल के बहुत पब्लिक आके लेके जाती है तोड़ के, क्योंकि हर किसी के घर में पपैया का झाड़ नहीं होता है ना, किस किस के घर में ही रहता है। और हमारे यहाँ पर पपैया का झाड़ इतना अच्छा और इतना बड़ा है कि उसके फल भी इतने अच्छे रहते हैं, इतने मीठे कि जो खाए ना और एक बार बोले कि हमको खाना है। और मैं ये नींबू 4 टुकड़ों में
काट दूंगी। 4 टुकड़े में काटो या 2 टुकड़े में काटो, वो तो पक ही जाएगा पूरा, उसका पानी, उसका रस पूरा उसके अंदर, पानी के अंदर आ जाएगा। बस इसको अभी मैं थोड़ा सा हिला दूंगी। इसको अभी हमारे को ये दो गिलास से डाली हूँ ना मैं, अभी 1 गिलास हुए तक का इसको मेरे को पकाना है, अच्छी तरह पकाना है। चलो ये पकने देते हम, 10 से 15 मिनट लगेगा इसको बॉईल होने को। उसके बाद में आपको मैं बताता, बन के रेडी हो गया। देखिए ना, मैंने ऊपर तक रखी थी, निशान दिख रहा है ना। अभी ये 2 गिलास का 1 गिलास हो गया। अभी इसको मैं बंद करती हूँ, गैस बंद कर दी। और इसको है ना, जब भी पियोगे कुनकुना ही पीना, एकदम गरम गरम तो नहीं पिया जाएगा, कुनकुना ही पीने का। मेरे को एक आदमी इतना पी लिए ना तो बहुत हो गया, बहुत। जिसको ज्यादा तकलीफ है दिन में 2 बार पी लो, और जिसको तकलीफ ही नहीं है वो भी पियो दिन में, या जिसको बिल्कुल तकलीफ नहीं है वो हफ्ते में 2 बार जरूर पीना चाहिए ये। और जिसको तकलीफ है दिन में 2 बार पी लीजिए। और इसका फायदा कैसा होता है, क्या है, मेरे को जरूर कमेंट में बताना कि बहुत फायदेमंद चीज है। जायका तो आप देख ही रहे हो मिर्ची मसाले का, लेकिन ये फायदा बहुत बहुत बोले तो बहुत अच्छा है। देखिए ना कितना अच्छा लग रहा है काढ़ा देखने को, एकदम हरा हरा। चलो ठीक है, अभी ये मैं पीती हूँ, आप भी बना के पी लीजिए और कमेंट में याद करना, और अच्छे होके तंदुरुस्त होके मुझे जरूर कमेंट करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, दुआ में याद रखना। मिलती हूँ एक अच्छी सी एक रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज।